भाइयों को नमस्कार। आज आपको एक बीटल बकरे का शौक करा रहे हैं। देखो 1 साल का हो चुका है और अभी दांत नहीं किया है बच्चे ने। ये देखो कानों की लंबाई देखो और पंच फेस है इसका, देखो बिल्कुल रेड आइज में है। और बच्चे की लेंथ देखो 40 इंच हाइट है इसकी और सिंगी पीछे मुड़ी हुई सिंगी है। देख के बताना भैया और कमेंट करके बताना कि आपको ये कैसा लगा।